कार की तरह ज्यादा यूज करता हूँ। ये कितने भी साल के बच्चे यूज कर सकते हैं, लेकिन जो स्कूल जाते हुए ना उनमें इस चीज का तो गाइस ये ऐसी मैं इसे सुपर कंप्यूटर कहता हूँ, क्योंकि ये मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि इसका ऐसे है। वैसे तो यहाँ पर हमारा एक ड्राइवर आप ऐसे भी चला सकते हैं इसे। मेरी रेड कार के लिए बहुत सारे मॉडल्स में अभी आती हैं, स्क्वायर मॉडल, रेक्टेंगल मॉडल। अगर आपको फर्स्ट कार मिला तो मुझे इसकी फोटो जरूर भेजिएगा गाइस। सो बाय गाइस, प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट। जय हिंद।